हेलो नमस्कार साथियों, एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशन न्यूज़ परिवार में। सबसे पहले सभी से यही गुजारिश करूंगा कि जो भी अभ्यर्थी नए जुड़े हैं यहाँ पर सबसे पहले चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आज एक सबसे बड़ी न्यूज़ है सूचना सहायक भर्ती परीक्षा वालों के लिए कि आप सभी को पता होगा कि जो सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का परिणाम अभी तक नहीं आया है। लेकिन हालांकि मैं बात करूं दोस्तों, यहाँ पर जो सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का परिणाम है, हालांकि मैं एक सप्ताह और लग सकता है, लेकिन बट ये बात करूं कि इसका जो सूचना सहायक का टाइपिंग टेस्ट को लेकर मैंने एक नया वीडियो बनाया है। और सबसे पहले टाइपिंग टेस्ट के लिए बात करूँ तो सबसे पहले टाइपिंग टेस्ट आपका अगस्त के दूसरे सप्ताह में इसका टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा। तो बिल्कुल आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। जितने भी अभ्यर्थी यहाँ पर मुझे देख रहे हैं, सबसे पहले उनसे यही बात करूँगा कि भाई सब अपने आप को धैर्य बनाए रखें और कंटिन्यू बनाए रखें, क्योंकि जो टाइपिंग टेस्ट है लगभग आपका यहाँ पर बात करूँ मैं अगस्त के दूसरे सप्ताह में हो जाएगा। ठीक है। सेकंड बात ये करूँ कि भाई इसका परिणाम कब तक आएगा, सर कट ऑफ कितनी रहेगी। जिसके भी 95 है, 105 क्वेश्चन सही हो रहे हैं, लगभग 95 से 105 के बीच में बैठ रहे हैं, तो आराम से टाइपिंग करें। जनरल वालों के लिए भी विशेष कर बोल रहा हूँ। ठीक है। और विशेष तौर पर जो भी अभ्यर्थी है जिनको लग रहा है सर मेरा नहीं होगा, तो सूचना सहायक की नई वैकेंसी आने वाली है, तो उसके लिए भी थोड़ा सा तैयार रहे। ठीक है। और बाकी जो कुछ होगा नया वो सब मैं यहाँ पर आपको बताता रहूँगा। फटाफट से चैनल पर आप क्या करिए, जो बेल आइकन वाला आपको यहाँ पर बटन दिख रहा है, उसको बेल आइकन को प्रेस करो। ठीक है। सबसे पहले तभी आपको इसको दिख पाएगा। ठीक है। वरना इस तरीके से कुछ भी नहीं हो पाएगा। और नेक्स्ट बात करें कि BSTC 2024 के लिए आपको पता है कि यामिनी मैम आपके लिए बहुत ही अच्छी क्लासेस डाल रही है, तो क्लासों को देखिए सबसे पहले। ठीक है। क्योंकि क्लासेस शानदार हो रही मेरे हिसाब से तो दोस्तों। ठीक है। क्योंकि क्लासों में कोई कमी नहीं है, थोड़ा सा वीडियो में एक्सचेंज हो रहा है। ठीक है। और कई अभ्यर्थी ऐसे लग रहा है कि सर हमारे एग्रीकल्चर सुपरवाइजर का, संगणक का, इनका परिणाम कब आएगा। तो परिणाम भाई आ जाएगा, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फटाफट से आपको क्या करना है, सबसे पहले तो तैयारी बनाए रखनी है, जारी रखनी है। यदि किसी का सिलेक्शन नहीं हो पाता है तो वो स्वयं जिम्मेदार रहेगा। इसमें इसमें हम भी कुछ भी नहीं कर सकते हैं। ठीक है। और जिस अभ्यर्थी को लग रहा है कि सर मेरा इसमें सूचना सहायक में नहीं हो पाएगा या संगणक में नहीं हो पाएगा, जूनियर अकाउंटेंट के बोनस को लेकर लगभग यहाँ पर बात हो गई है। जूनियर अकाउंटेंट भर्ती परीक्षा वाले अभ्यर्थी है, उनको लग रहा है कि इसमें बोनस अंक मिलेंगे नहीं मिलेंगे, तो मेरे हिसाब से 70% तक इसमें मनाही है। बाकी 30% यानी कि आपको जो बोनस अंक देने के लिए हमने बोला है। बाकी देखते हैं कि आपको बोनस अंक मिलेगा कि नहीं मिलेगा। लेकिन हालांकि में अभी तक लोगों की चर्चा यही रही है इसमें बोनस अंक नहीं दिए जाए, क्योंकि इससे क्या है, थोड़ा सा इफेक्ट पड़ सकता है। मेरे हिसाब से तो पड़ेगा, क्योंकि भाई बिल्कुल बहुत ही हानिकारक है। क्योंकि कई अभ्यर्थी को इसमें जो नुकसान भी है, फ़ायदा है तो नुकसान भी है। ठीक है। और बाकी किसी का भी जो कमेंट होगी कट ऑफ को लेकर, कट ऑफ के लिए मैंने कई वीडियो बनाया है, तो कट ऑफ को लेकर आपको घबराना नहीं है। जितने अभ्यर्थी यहाँ पर देख रहे हैं मुझे, ठीक है, सबसे पहले तो आप क्या करें, जो हमारा टेलीग्राम का चैनल है और ऑफिशियल, जहाँ पर बात करूँ कि सबसे पहले तो एक्स नाम से अभी आ रहा है, और उस एक्स नाम से उसको क्या करें, फॉलो कर ले। ठीक है। क्या ट्विटर को फॉलो करना है भाई, किसी और को फॉलो नहीं करना है। ठीक है। हाँ। और बाकी जो अंदाज़ा लगाया जा सकता है तो मैं कोशिश करूँगा, जहाँ तक हो सकता है इसका परिणाम लाने की कोशिश करता रहूँगा। ठीक है। वरना अभी तक भी राधे मीणा जी सर और आलोक राज जी से बात हुई थी कि भाई इसका परिणाम यानी कि आचार संहिता के बाद में ही आएगा, तो घबराने की कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। ठीक है। जितना हो सकता है उतनी कोशिश करें और अपने आप को संभालें। ठीक है। बाकी जो भी कई नई न्यूज़ें निकल कर आती है वो मैं बताता रहूँगा। ठीक है। धन्यवाद। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे ऑफिशियल चैनल एजुकेशन न्यूज़ परिवार में। ठीक है। धन्यवाद।